अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है हमदान ताहिर और आप देख रहे हैं हमदान दुकान। आज की इस नई वीडियो में हम रिव्यू करेंगे आईटेल S25 का सिंपल मॉडल का, जो कि आईटेल ने रिसेंटली S25 अल्ट्रा के साथ लॉन्च किया था पाकिस्तानी मार्केट में। तो ये धूम मचा रहा था पाकिस्तानी मार्केट में और रिसेंटली लॉन्च किया गया था आईटेल की तरफ से। ये लॉन्च हुआ था 13 दिसंबर 2024 को और ये बहुत ही कमाल के फीचर्स लेकर आता है विद एंड्रॉयड 14 ओएस अपग्रेड, 1 साल की अपग्रेड और बहुत से नए फीचर्स जो कि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो मेक श्योर आपने सब्सक्राइब किया और चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले व्यूअर्स इसके डिज़ाइन मॉडल की बात कर लेते हैं। डिज़ाइन आईटेल ने इस दफ़ा बहुत ही खूबसूरत विद मिनिमल बेजल्स के साथ निकाला है। 2 कैमरा मॉड्यूल के साथ और एक आरजीबी लाइट बैक पर, जो कि बहुत खूबसूरत शेप देती है इसे। S24 सैमसंग के S24 के साथ कंपेयर करें तो ये बहुत ही खूबसूरत उस किस्म की लुक प्रोवाइड कर रही है। और आईटेल ने इसमें बहुत सारी मेन चेंजेस किए हैं, जैसा कि जो मुझे पर्सनली पसंद आया वो इसका डिज़ाइन है, इसके फीचर्स हैं। जैसे कि आईटेल ने इस दफ़ा लाइटर और 1 साल की मोबाइल को लाइटर वेट में बनाया है और 1 साल की मेजर अपडेट का भी दिया है कि अब अपडेट आएगी, मगर ये नहीं बताया कि कब आएगी। बहरहाल हम इसके सबसे पहले डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें मिल जाता है 6.78 इंचेस का एक मैसिव साइज़ डिस्प्ले, जिसकी रेज़ोल्यूशन है 1080 मल्टीप्लाई बाय 2436 पिक्सल। और ये अपने बजट में सबसे लो बजट एमोलेड डिस्प्ले होने वाला है, ठीक है? एमोलेड पैनल दिया गया है सिर्फ़ और सिर्फ़ 29,999 रुपीज़ में, मतलब 30,000 के बजट में इन्होंने एमोलेड पैनल भी दिया है। ये कंपेयर करेगा इंशाल्लाह दूसरे और मोबाइल्स के साथ, जैसे कि इन्फिनिक्स, टेक्नो वगैरह, जो कि 40,000 की रेंज पे एमोलेड पैनल देना शुरू करते हैं। और आईटेल ने इस दफ़ा एमोलेड पैनल अपना सिर्फ़ और सिर्फ़ 30,000 की रेंज पे निकाल दिया। तो इसमें आपको एमोलेड पैनल मिल जाता है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिल जाता है। और मेमोरी की अगर बात करें तो ये 128 जीबी, 8 जीबी, 6 जीबी और 128 जीबी की मेमोरी लेकर आता है। 6 जीबी और 6 जीबी एक्सटेंडेबल है और साथ 128 जीबी 128 जीबी इसकी स्टोरेज मिल जाती है आपको। कार्ड स्लॉट इसमें नहीं मिलता, मेमोरी कार्ड स्लॉट। इन सब चीज़ों को पावर करने के लिए आईटेल ने प्रोसेसर लगाया है, जो कि है यूनिसॉक्स का। जो सबसे पहले मुझे जो हैरान करने वाली चीज़ है, मुझे जो पर्सनली पसंद आने वाली चीज़ है, वो है इसकी मैसिव बैटरी, जो कि 5000 एमएएच की बैटरी है। जो कि चार्ज होता है मोबाइल 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। जो इसके साथ अगर इसका बड़े भाई की बात करें, S25 अल्ट्रा, वो भी 18 वॉट की चार्जिंग लेकर आता है। अगर आपने उसका रिव्यू नहीं देखा अभी तक तो मेरे चैनल पे जाएँ और जाके अभी अभी फ़ौरन रिव्यू देखिएगा, क्योंकि उसमें बहुत सारे नए फीचर्स, साथ कर्व डिस्प्ले भी दिया गया है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट और बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं। तो मेक श्योर आपने उस वीडियो को भी देख लिया हो, साथ-साथ इस वीडियो को भी लाइक कीजिएगा, ठीक है? और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर डिस्कस कीजिएगा इस मोबाइल के बारे में, बिकॉज़ ये बहुत ज़्यादा फीचर्स लेकर आ रहा है। अच्छा, मैं अगर कंटिन्यू करूँ तो कैमरा मॉड्यूल की बात करते चलें तो इसमें फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल का मिल जाता है। फ्रंट पे कोई फ्लैश अवेलेबल नहीं है, लाइट अवेलेबल नहीं है। जो वीडियो रिकॉर्ड करता है फ्रंट पे वो है 1440p पे 30 एफपीएस और 1080p 30 एफपीएस पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है ये। बैक कैमरा की बात करते चलें तो इसके अंदर रिंग लाइट मिल जाती है हमें बैक कैमरा में, जो कि आरजीबी लाइट है। जैसे कि आपने एक कुछ लोगों को होता है ना कि बहुत ही अच्छी, बहुत ही डिसेंट सी लाइट या बहुत ही डिसेंट सी शेप पसंद आती है फ़ोन्स की, तो वो भी मैं उनको भी रिकमेंड करना चाहूँगा कि ये लाइट और ये जो फ़ोन है, कुछ लोगों को होता है ना कि बहुत सी डिसेंट सी मोबाइल की बैक पसंद कुछ लोगों को शौक होता है यार कि बहुत डिसेंट सी बैग पसंद आती है मोबाइल्स की। तो मैं उनको भी रिकमेंड करना चाहूँगा ये मोबाइल, क्योंकि ये मोबाइल बहुत चीप प्राइस में बहुत ही अच्छे फीचर्स लेकर आ रहा है। और रिंग लाइट की बात करते चलें तो आरजीबी लाइट ये आपकी नोटिफिकेशंस पे या आपकी मतलब बहुत सी अलग अलग चीज़ों पे ग्लो करने वाली है, जो कि एक बहुत एस्थेटिक लुक देती है। तो बैक कैमरे की बात करें तो ये 50 मेगापिक्सल का मैसिव कैमरा है, जो कि 2K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकता है 1440p 30 एफपीएस पे और 1880p 30 एफपीएस पे। साथ-साथ आपको जो कि इसमें ब्लूटूथ की ऑप्शन मिल जाती है, 3G 4G LTE की ऑप्शन मिल जाती है, 5G की ऑप्शन नहीं मिलती, ना रेडियो की मिलती है। और NFC रीजन पे डिपेंड है, मिल जाता है इसमें बहरहाल NFC। और अगर हम इन बॉक्स डिटेल्स की बात करते चलें तो इसमें आपको आईटेल का S25 मिलने वाला है, एडाप्टर मिलने वाला है, बैक कवर मिलने वाला है, इजेक्शन पिन भी मिलने वाली है और साथ-साथ टाइप सी की केबल मिलने वाली है, टाइप टू टाइप सी मेरे ख्याल से, या टाइप ए टू टाइप सी हो सकती है।
आखिर मैं आपको बताते चलूँ कि इसकी जो प्राइस है वो है सिर्फ़ और सिर्फ़ 30,000 की प्राइस में ये एमोलेड पैनल। अ, और जो मुझे पसंद है ये चीज़ें वो रिकमेंड जो करूँगा मैं, जिसकी वज़ह से लोग लेना चाहते हैं, वो है एमोलेड पैनल, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट, 5000 की एमएएच की बैटरी। चार्जिंग चार्जिंग की वज़ह से नहीं ले सकते लोग, क्योंकि ये 18 वॉट की चार्जिंग प्रोवाइड कर रहे हैं। मिनिमल है इस प्राइस सेगमेंट में, ठीक है, 30,000 की रेंज में आती है, लेकिन अगर बेहतर होता तो ये 33 वॉट, 33 वॉट की चार्जिंग ज़रूर प्रोवाइड कर देते। बहरहाल 30,000 की रेंज में अगर ये लोग इतना कुछ दे रहे हैं तो कोई हर्ज नहीं है। बाकी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा अपनी राय। तो मेक श्योर आई विल प्रोवाइड यू द थिंग्स दैट विल बी इन्फॉर्मेटिव फॉर यू। तो मेक श्योर आपने सब्सक्राइब किया हो, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट ज़रूर दीजिएगा। कोई भी कमेंट दें, लेकिन कमेंट में कुछ कुछ ना कुछ ज़रूर बताइएगा मुझे। टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।